और सिम्टम जो मोस्ट कॉमन होता है पेशेंट्स में वो है कफ़। कफ़ के साथ चीफ कंप्लेन आती है। तो कफ़ से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं कि कफ़ की ड्यूरेशन क्या है, उसका ऑनसेट कब हुआ। ड्यूरेशन के मतलब वो ज़्यादा देर तक रहती है या कम थोड़ी देर के लिए रहती है। ऑनसेट है कि वो आपको कब हुई, इन केस कि आपको रात को अचानक हुई या सुबह में हुई, आपको उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है। उसके बाद उससे सिवियरिटी पूछते हैं कि माइल्ड है, मॉडरेट है, आप बियर कर सकते हैं या बिल्कुल बियरेबल नहीं है, क्या वो रात को या फिर दिन को ज़्यादा है। उसके अलावा ये भी पूछते हैं कि जो आपको कफ़ हो रही है, जैसे आपको फोर्सफुल कफ़ है या इसके साथ कौन से एसोसिएटेड सिम्टम्स हो सकते हैं कफ़ के साथ, ये पूछते हैं। और अगर आपको कफ़ हो रही है और उसमें ब्लड आ रही है तो ब्लड की क्वांटिटी पूछते हैं। उसके अलावा अगर उसमें स्प्यूटम आ रहा है तो स्प्यूटम की क्वांटिटी, स्प्यूटम का कलर, स्प्यूटम में स्मेल है कि नहीं है, ये सारे क्वेश्चन उससे रिलेटेड पूछते हैं। कफ़ के भी दो टाइप होते हैं, एक होती है ड्राई कफ़, एक होती है प्रोडक्टिव कफ़। प्रोडक्टिव कफ़ वो होती है जिसमें कफ़ के साथ स्प्यूटम आ रहा हो, और ड्राई कफ़ वो होती है दैट इज़ विदाउट द स्प्यूटम, विदाउट द कंप्लेन ऑफ स्प्यूटम। स्प्यूटम अगर आ रहा है तो हम उसके एपिसोड्स पूछते हैं कि स्प्यूटम कितनी क्वांटिटी में आ रहा है, उसका कलर क्या है, उसमें ऑर्डर है कि नहीं है। तो इस लिहाज से हम पूरा जो है इसकी इवोल्यूशन करेंगे।